दोस्तों, एक पुरानी छत पर एक कबूतर परिवार रहता था। पापा कबूतर रोज उड़कर खाना लाते थे, लेकिन एक दिन पापा कबूतर ने शहर की सारी गलियां छान मारी, लेकिन दाना नहीं मिला। आखिरकार दाना दिखा, पर सड़क के बीच में वो उड़कर दाना लेने गया और एक स्कूटर उससे टकरा गया, लेकिन वह जख्मी होकर भी उठा और दाना लेकर घर लौटा। माँ कबूतर की आंखों में आंसू थे, बच्चों की मुस्कान लौट आई। पापा कबूतर एक कोने में चुपचाप बैठकर उन्हें दाना खाते हुए देख रहा था, लेकिन वो फिर भी दुखी था क्योंकि किसी ने उसे लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।